अस्सलाम वालेकुम। हाँ भाई, ट्विन टर्बो लैंड क्रूज़र, इसका मिसिंग प्रॉब्लम है। कॉइल प्लग सब चेंज हुआ, सही है। इसका अभी इंजेक्टर चेंज हो रहा है, हाई प्रेशर और लो प्रेशर। ये सबसे ऊपर में है लो प्रेशर है, नीचे वाला में लो प्रेशर है। इस चेंज होएगा, अभी 2 पीस होएगा, ऊपर हाई प्रेशर और लो प्रेशर चेंज होएगा। इसको झमेला है, खैर खोलने में झमेला है, बहुत सामान खोलना पड़ता है, बहुत खोलना पड़ता है। ये पेट्रोल वाला है, ये पेट्रोल गाड़ी है, ट्विन टर्बो। भाई इसका ब्रैकेट और ख्याल करिएगा, ब्रैकेट किधर किधर है, सब वो लगाना पड़ता है।